हेलो किड्स नमस्कार वेलकम टू लर्न मराठी लैंग्वेज नमस्कार मुला आज आप शिकार आहोत इता पांचवी मध्य धड़ा चौथा ही पीसे को पीसे मीन्स फेदर्स तो ये जो कोई फेदर्स है किसके तो है ये हम ढूंढने की कोशिश करेंगे अब इस आ, आ, लेसन में

पर फार्म हाउस का कंसेप्ट आजकल ऐसा है कि बहुत बड़ा लग्जरियस घर तो वैसे नहीं कि खेत पे देख करने के लिए एक घर फार्म में भी होता था जो वेरी बेसिक होता था ओके okay? ती खेता खेता घर पासून खूब दूर आली सो वाइल्ड प्लेइंग शी वॉन्डर फार फ्रॉम हर होम तिला दोन पीसे दिसले पीसे मीन्स फेदर्स तो उसे दो फेदर्स दिखे तिने ती उचलली शी पिक देम अप तिला ती पिसे खूब आवड़ी शी लाइक दोज फिदर्स वेरी मच तिला वटे एक कोमड़ी दिसली मेनू मेनू सॉ अ हेन ऑन हर वे मेनूला वाटले ही पिसे नक्की कोबड़ी ची मन तिने को विचार कोबड़ी ताई कोबड़ी ताई हि पिस तुझी आहेत का सो उसे लगा ये फेदर्स हेन के रहेंगे ओके कोबड़ी ची So तो शी asked the head, आर दिस these professors yours?" कोमड़ी ने पिसांग करे निरखून पाहिले निरखून में इस प्रॉपर ऑब्जर्वेशन किया केयरफुली लुक किया नहीं कर भाई ये पिसम आजी नहीं तो उसने कह दिया नो नो इट्स नॉट माय फीडर्स एंड असे मनुन कोमड़ी खुराड़ा जाऊं बसली खुराड़ा में स्कूप जहाँ पे मुर्गी का हम बोलते हैं ना जैसे चिड़ि स्पैरो नेस्ट में रहती है आह वैसे ही कोमड़ी खुराड़ियाँ थराते चिमनी घर टैंट कोमड़ी खुराड़ियाँ थराते खुराड़ी हाँ कूप कोना जी आहित बरही पीसो असम मनात मिनु एकाज हड़ाजावा आली उस फेदर दार देश मिनु वंडर्ड ऐसे अप्रो तिला झाडावर पांढऱ्या करड्या रंगाचे एक कबूतर दिसले पांढऱ्या मीन्स व्हाइट करड्या मीन्स ग्रे तो उसे ट्री पे एक व्हाइट एंड ग्रे फेदर्स में बैठा हुआ पिजन दिखाई दिया कबूतर दिखाई दिया पहला पाहून मीनूला वाटले याचीच तर नाहीत ही पिस तो उसे देखके के को लगा कि कुड दिस फिदर्स बिलोंग टू इट तिने कबूतराला विचारले पिजन कबूतर दादा कबूतर दादा ही पीस तुझी आहेत का तो उसने से पूछा पिजन ब्रदर आर दिस फेदर युअर्स कबूतर म्हणाले नाही ग बाई हे पिस माझे नाहीत पिजन रिप्लाय नो no, मायडियर आर नॉट माइंग ओनाजी आहेत बरे हे पिसं या विचारात मेनू पुढे निघाले सो हुज फेदर्स आर दिस मेनू वंडर्ड as she move height आहे समोरून आपला पिसारा सावर मोर एक छोटा पिसारा में सुसु जो ब्यूटीफुल टेल होती है ना पिकॉकी उसे मराठी में पिसारा कहते हैं ओके अब पीकॉक वाज कमिंग फ्रॉम द फ्रंट एडजस्टिंग इट्स ब्यूटीफुल टेल त्याची ऐडा साल आणि रंगगबिरंगी लांब सडक पिसारा खूपच मोहक दिसत होता इट्स ग्रेसफुल वॉक ऐडा मींस ग्रेसफुल रंगगबिरंगी मींस कलरफुल लांब सडक इज लॉन्ग ओके सो इट्स ग्रेसफुल वॉक एंड कलरफुल लॉन्ग टेल फेदर्स लुक्ड वेरी अट्रॅक्टिव मोहक मींस अट्रॅक्टिव तिने आपल्या हातातील पिससे निरखून बघितली

हे डू यू नो फेदर्स दीज आर पिसांचे निरीक्षण केले लुक्ड ऍट द अँड इट हुदर्स निरीक्षण तो म्हणाला हि तर बदकाची मेनूला खूप आनंद झाला तिने मोराला विचारले मला बदक कुठे भेटेल मीनू वॉज व्हेरी हॅपी अँड शी आज दिकॉक वेअर कॅन आय फाईंड दोल्ड हर दर यू विल फाईंड इट त्याचे आभार मानून मीनू पळतच नदीवर आली थँक्यू मीनू रॅन टू द रिवर आभार मिन्स थँक यू ग्रेट ग्रेटफुल

he okay, i have found these feathers of yours me tulas shodhot the and i was looking for you he gave you pieceer here टेक योर feathers अब ये थोड़े समानार्थी शब्द है घर शेत पीसे, कोमड़ी कुमड़ी को पुकुटा कहते हैं पुकुटा इज बेसिकली अ संस्कृत वर्ड पर मराठी में भी यूज होता है झाड़ पत्ता okay? नदी झाड़ी तो ये आप अपने आ, समानार्थी और विरोधार्थी शब्द के बुक में ये नाम लिख, आ, ये सारे समानार्थी शब्द लिखे रखे हैं नेक्स्ट कम्स विरुद्धार्थी शब्द सो okay? so, शेत शहर कूड़े दांत, मोह, आनंद मोठे, लाभ सड़क भेटले दाट सुंदर धन्यवाद आनंद humara ek uh, channel hai direct the math science hub where we post ipm olympiad related uh, videos post karte hai to you zarur dekhie aap to hum shuru karte hai story which i created with the help of ai intrigued what do you do when you find mysterious feathers let's find out with minu minu lived in a cozy house in the middle of a big sunny field one day while playing, she wandered far from home and found two beautiful feathers. They were so pretty. First, Minu saw a hen. She asked, Hen, are these feathers yours? The hen looked closely and clucked, No, these feathers are not mine. The hen then went back to her coop. Minu wondered, Whose feathers are these? She walked to a tree and saw a gray and white pigeon. She asked, Pigeon brother, are these feathers yours? The pigeon cooed, No, my dear, these feathers are not mine. Minu kept wondering, Whose feathers are these? Suddenly, she saw a peacock with a brilliant, colorful tail. She thought, Could these feathers belong to the peacock? But she knew they didn't match. Still, she asked, Hey, peacock, do you know whose feathers these are? The peacock examined them and said, These are duck's feathers. Minu was so happy. She asked, Where can I find the duck? The peacock told her to go to the river. She ran to the riverbank and called out, Duck! Duck! Out came the duck from the bushes. Minu held out the feathers and said, I found your feathers. Here, take them. The duck quacked happily, and Minu smiled, pleased with her feather mystery solved. What an adventure!